फाइनली दोस्त हम आ चुके हैं अपने दुकान पर। अभी मैं दुकान पर आया था जस्ट, और दुकान पे आने के बाद अपने पास आया है ये एक इन्फिनिक्स फोन। इसमें लगाना है डिस्प्ले, और मैं अभी डिस्प्ले लगाने के लिए लग जाता हूँ। और एकदम बढ़िया कंपनी का डिस्प्ले लगाते हैं हम लोग, एकदम मस्त चलता भी है। अभी मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा चलेगा कि कैसा चलेगा। आप लोग अभी देखना खुद ही, फिर बताना कैसा है, ये चल रहा है कि नहीं। देखो अभी चला रहे हैं एकदम 3x स्पीड से दिखा रहे हैं, आप लोग को देख के बताओ बढ़िया चला ना। इसको पैनल वैनल चिपकाते हैं, चिपकाने के बाद एकदम बढ़िया रबड़ वबड़ मार के बढ़िया से इसको साइड से क्लीन कर देंगे ग्लू रिमूवर से। रिमूव करने के बाद मैं इसको रख दूंगा। और आप इंस्टा पे फॉलो और यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर दो यार।